Hello everyone. So today Vaibhavi is here. She's our Dadar branch student, and she finally cracked the hotel management NCHM JEE and got selected in IHM Mumbai. So today we will talk to her, and she will share her experience, how she made the strategy and what was his planning, and how she finally got selected in IHM Mumbai, and finally she achieved her goal. So first of all, congratulations Vaibhavi. So how you are feeling thank now? Thank you, sir. Actually, it is very grateful that I got admission in IHM Mumbai, because I was very afraid of it. कि मुझे अच्छा कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा. तो देन आई स्टार्टेड स्टडीइंग. एक्चुअली आई वाज नॉट नोइंग अबाउट एग्जाम आल्सो. ओके. सो देन आई गॉट टू नो आफ्टर 12. सो आई स्टार्टेड स्टडीइंग अबाउट इट एंड देन आई गेव द एग्जाम. ओके. My family was very afraid that IHM Mumbai milega ya fir dusra koi IHM milega. Okay, so finally we were very afraid. So aap sirf Mumbai IHM target kar rahe the ya fir any other IHM bhi aap target kar rahe the? No, I was targeting for only IHM Mumbai. Okay, because it is near to you, right? So kafi hard work karna pada hoga aapko, correct? Yes. And मेरा एक क्वेश्चन है कि व्हेन यू डिसाइडेड टू गो फॉर द होटल इंडस्ट्री एंड होटल जो ये आपका होटल मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जाम है, हाउ यू कम टू नो अबाउट द होटल मैनेजमेंट एंट्रेंस एग्जाम एंड व्हेन यू डिसाइडेड फॉर द टू मेक योर कैरियर इन होटल इंडस्ट्री. सो अर्ली एज में या फिर किसी ने गाइड किया या आपके पेरेंट्स ने बताया या फिर आप खुद से इंस्पायर होके आप इस कैरियर को चूज किया एंड फिर इस एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर किया? Yes, when I was in 8th standard, I started liking cooking and all things. So I learned from my mother, and then my family supported me. They told me you can go to the hotel managements and all things. Actually, I was not knowing when I was in a 10th standard. So I decided after 10th going for hotel management. Okay. When I was in the college, when I was in the 12th standard, I was not knowing about the NCHM City JEE. Okay. And I took a gap of 1 year after 12. Okay. So when you after 12, I yes. After 12, I joined Manuver and then gave the exam. Before joining the Manuver, you don't know about the NCHM. What is the exam available for the hotel industry? You just want to make your career in hotel industry and hotel management course. Karna tha. That's it. Correct. But you don't know how to do this course. ये आपको पता नहीं था कि क्या entrance exams होते हैं and किस basis पे मुझे good colleges मिल सकते हैं. And you also know about the Mumbai IHM before decide and before join to the Manuver. आपको पता था hotel IHM Mumbai के बारे में? नहीं, I was not knowing about anything. Okay, it means आपको just इतना पता था कि मुझे hotel management course करना है, that's it. Yes, कैसे करना है, कौन से इंस्टीट्यूशन से करना है, वो नहीं पता था, करेक्ट? नहीं पता था. ओके, सो एक गुड थिंग ये है कि आपने 8th स्टैंडर्ड से आपका इंटरेस्ट था कुकिंग, जैसा आपने बताया कि आपकी मम्मी के साथ, एंड फिर 10th स्टैंडर्ड से आपने ये प्लानिंग किया. सो डेफिनेटली जो भी अर्ली एज में प्लान करता है एंड अगर से वो कॉन्सेंट्रेट होता है पर्टिकुलर गोल के लिए, सो फाइनली वो अचीव करता ही है. बट especially when you will join the Manuver, correct? तो आपको entrance exams के बारे में पता नहीं था कि how will be the entrance exam, क्या क्या sections होते हैं, correct? किस basis पे selection process होता है, correct? So how you will prepare, आपका preparation strategy क्या था? And one more thing, exams जब भी आपने crack किया तो different section थे, correct? So which section was the strongest section, कौन सा आपका weaker section था, and how the Manuver help you to make other section strong? Yes, so as I said earlier, I was not knowing anything about the NCHM. Then I came to know about Manuver education, and I came to the office at Dadar and meet to Dev sir. So yes, so उन्होंने मुझे सब NCHM का जो भी डिटेल था, सिलेबस, एग्जाम, उसके बारे में सब बताया. And then I decided I'll give this exam and crack this exam and get admission into IHM Mumbai. So I took admission and then started studying. And personally, I
पर्सनली मैंने बहुत बार देव सर से जाके मिली और उनसे कुछ पूछा. मुझे मैथ्स सबसे वीक सेक्शन लगता था, तो मैंने मैथ्स के बारे में बहुत तो मैथ्स के बारे में बहुत कुछ बहुत बार मैंने सर से मिलकर डिस्कस किया था, स्ट्रेटजीज एंड हाउ टू सॉल्व द मैथ्स एंड शॉर्टकट्स मेथड्स because math plays a very important role, correct? Yes, sir. And then I thought ki ye sab मतलब इजी होगा मेरे लिए, लेकिन उतना इजी नहीं था. लेकिन सर ने मुझे हर बार समझाया कि ये ऐसा होता है, रीजनिंग का होता है, मैथ्स का होता है. तो मुझे सबसे ज्यादा इजी रीजनिंग लगता था, तो मैंने रीजनिंग में भी रीजनिंग के तो आप ही सर थे, तो मैंने रीजनिंग में बहुत अच्छा स्कोर किया मैंने. तो मैंने स्टार्ट एंड एग्जाम में भी मैंने ऑर्डर्स यही रखा था कि पहले रीजनिंग का सॉल्व करूंगी सेक्शन. सो हाउ यू अपीयर द एग्जाम, इट मींस कि जो सेक्शंस आपने अपीयर किया आपका क्या ऑर्डर था, दैट इज आल्सो वेरी गुड पॉइंट. सो दैट विल बी हेल्पफुल फॉर अदर स्टूडेंट हु आर प्लानिंग फॉर द नेक्स्ट ईयर. ओके, जस्ट एक्सप्लेन. यस सर. सो yes, the order was first reasoning, okay. Then I solved the English, okay. And then I solved GK, oh. And then current affairs, and lastly maths, because maths was very hard for me. So maths मैंने last में रखा था. Yes sir. को आपने last में रखा था because you think कि math थोड़ा सा weak था आपका, correct? Yes. How was GK? Because I also teach GK. क्वेश्चन बहुत एवरेज थे, मतलब उतना मैंने सोचा था जितना डिफिकल्ट आएगा उतना नहीं था. मतलब जो मैंने पढ़ा था बुक्स में और जो करंट अफेयर्स जो पढ़े थे पेपर में या वगैरह, सब उतना डिफिकल्ट नहीं था. मतलब इजी लेवल पे ही क्वेश्चन आए थे. स्टैटिक जीके ओरिएंटेड ज्यादा क्वेश्चन आए थे या फिर करंट अफेयर्स ओरिएंटेड क्वेश्चन ज्यादा थे? नहीं, स्टैटिक जीके के ज्यादा क्वेश्चन थे, करंट अफेयर्स के कम थे पेपर में इस बार. और करंट अफेयर्स के जो क्वेश्चन थे वो इजीली आपने उसको सॉल्व कर लिया, उसको ग्रैप कर पाए? तो डिफिकल्ट थे ऐसा कि आपको ऐसा लगा कि नहीं ये तो पता ही नहीं है? नहीं, एक दो क्वेश्चन थे जो मुझे लगा कि अब मैंने पहली बार पढ़ा है, और जो बाकी जो क्वेश्चन थे वो मैंने पढ़े थे. मतलब कभी न्यूज में देखा था, कभी न्यूज़पेपर में पढ़ा था, और कुछ जो स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस थे वो मैंने मैनुअल के बुक से पढ़ा था, ई बुक से पढ़ा था. और जो क्वेश्चंस आपने सिलेक्ट करके दिए थे 1000 क्वेश्चन पीडीएफ एंड 2000 क्वेश्चन पीडीएफ, उसमें से कुछ पढ़ा था. तो हिस्ट्री से ज्यादा क्वेश्चन आए थे लास्ट ईयर. यस ओके, हिस्ट्री से ज्यादातर क्वेश्चन थे एंड मोस्टली क्वेश्चन जो स्टैटिक जीके से क्वेश्चन थे, करंट अफेयर्स से थोड़े कम थे, करेक्ट? यस. सो आपका जो प्रिपरेशन था, स्पेशली अगर सेक्शन वाइज अगर मैं बात करूं, तो आपने बताया मैथमेटिक्स में आपका थोड़ा सा वीक था, बट यू लर्न ट्रिक्स एंड शॉर्टकट्स, सारे ट्रिक्स सीखे. तो एंड व्हाट वाज द रोल ऑफ द मॉक टेस्ट? आपने मॉक टेस्ट अपीयर किया था बिफोर द एग्जाम? यस सर, मैंने मॉक टेस्ट, टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट था, फुल लेंथ मॉक टेस्ट था. सो हाउ द मॉक टेस्ट हेल्प यू टू टैकल दिस एग्जाम? यस, मॉक टेस्ट का बहुत ही अच्छा मेरा एक्सपीरियंस रहा था, क्योंकि पोर्टल पे सब टेस्ट थे, टॉपिक वाइज टेस्ट थे, फुल लेंथ टेस्ट थे. तो मैंने पहले, मैं जैसे प्रिपरेशन में थी, इतना टॉपिक हुआ है मेरा, दो टॉपिक हुआ है, तीन टॉपिक हुआ है, तो मैंने पहले वो दो टॉपिक्स के, तीन टॉपिक्स के टॉपिक वाइज जो टेस्ट थे वो सॉल्व किए थे. अगर उसमें कुछ प्रॉब्लम हुआ तो मैं फिर सर से पूछती थी या फिर घर पे ही सॉल्व करके लेती थी. फिर उसके बाद मैंने जब एग्जाम थे, एग्जाम के पहले मैंने फुल लेंथ के दो पेपर, दो टेस्ट वो सॉल्व किए थे पोर्टल पे. तो उसका भी मुझे थोड़ा टाइम कैसे एडजस्ट करना है उसमें थोड़ा मुझे हेल्प हुआ उसका, कैसे फुल लेंथ अगर पेपर आया फुल लेंथ का तो कैसा मुझे टाइम मैनेजमेंट इज द मोस्ट इम्पोर्टेंट फॉर द एंट्रेंस एग्जाम, करेक्ट? सो इट मींस कि आपका जैसे जैसे टॉपिक कंप्लीट होता था आपने उसके अकॉर्डिंग टॉपिक वाइज सारे टेस्ट को कवर किया एंड आफ्टर दैट फुल लेंथ मॉक टेस्ट पे प्रैक्टिस किया, करेक्ट?
सो फ्रॉम स्टार्टिंग ऑफ द मॉक टेस्ट, जैसे आपने फर्स्ट मॉक टेस्ट अपियर किया रहेगा एंड इसी बेस पे आपने लास्ट मॉक टेस्ट अपियर किया रहेगा, 10 to 15 मॉक टेस्ट एटलीस्ट आपने अपियर किया रहेगा फुल लेंथ में. सो वहां पे प्रोग्रेशन आपको दिख रहा था आपके मार्क्स का, आपका टाइम मैनेजमेंट का? यस सर, पहले जब मैंने फर्स्ट में जब टेस्ट सॉल्व किए थे तब मुझे बहुत टाइम लगा था और सॉल्व करने का टाइम मैनेजमेंट का कुछ पता नहीं था, तो टाइम ऐसे ही चला जाता था और मैं सॉल्व करती रहती थी, तो उसमें बहुत सारे क्वेश्चन छूट जाते थे. और लास्ट में जब मैंने लास्ट में एग्जाम के बिफोर मैंने जब फुल लेंथ का वगैरह जो सॉल्व किया टेस्ट, उसमें बहुत अच्छा मुझे मार्क्स वगैरह मिला और टाइम मैनेजमेंट का भी बहुत हेल्प हुआ, मतलब कितना टाइम किस क्वेश्चन को लगना चाहिए, कितना टाइम लग रहा है मुझे और कितना लगना चाहिए, उसमें मैंने थोड़ा दैट्स कॉल्ड द एनालिसिस पार्ट बिफोर आफ्टर अपीयर द मॉक टेस्ट व्हेन यू एनालिसिस प्रॉपर्ली. जब भी आप एनालिसिस प्रॉपर्ली करते हो तो आपको आपका इवैल्यूएशन पता चलता है हाउ यू आर परफॉर्मिंग. ओके, सो बिफोर एक्चुअल एग्जाम्स को अपीयर करने से पहले मॉक टेस्ट का इंपॉर्टेंस काफी ज्यादा है, करेक्ट? Even it may be topic wise या तो full length जो भी है. How the manoeuvre help you to crack this exam? Manoeuvre helps me to crack this exam is as I said कि मुझे कुछ नहीं पता था एग्जाम के बारे में, तो मैं जब मैनुअर में आई थी तो सर एक्सप्लेन मी वेरी वेल, सब डिटेल्स बताया, एग्जाम कैसा होता है, कितना मार्क्स का होता है, कौन कंडक्ट करता है, NTA जो है वो कंडक्ट करते हैं NCHM सिटी, तो वो मुझे पता नहीं था. सर देव सर ने वो एक्सप्लेन करके बताया कि कितने मार्क्स का एग्जाम होता है, कैसे मतलब एग्जाम का पॉइंट ऑफ व्यू अपना क्या होना चाहिए वो उन्होंने बताया. और मतलब उन्होंने इतना मुझे सपोर्ट किया उसमें कि मुझे मतलब एग्जाम पास करने के लिए मुझे देव सर ने बहुत सपोर्ट किया है, उन्होंने सब मुझे डिटेल में बताया था कि आप यू वर टोटली ब्लैंक, आपको मतलब एग्जाम से रिलेटेड भी नहीं कुछ पता था एंड कैसे एग्जाम अपीयर करना है. इट मींस आप अगर मैं बोलूं आपने स्क्रैच से स्टार्ट किया एंड फाइनली यू सेलेक्टेड, सो कितना टाइम लगा इस पीरियड में प्रिपरेशन से एग्जाम को क्रैक करने में, कितना मंथ का पीरियड एंड कितने आवर स्टडी करते थे इंस्टेड ऑफ आप कोचिंग क्लास के बाद घर पे कितना टाइम देते थे आप इसको प्रिपरेशन के लिए, और कितने टाइम पीरियड में आपने ये स्टार्ट किया स्क्रैच से और फाइनली यू गॉट सेलेक्टेड, ये कितना टाइम गया आपको? Yes, I took admission in July something, July 2019 and then full year course था, तो full year मैंने classes attend किए, physical classes किए, online classes किए, portal पे जाके video lectures वगैरह वो सब देखे and then after coaching classes मैं घर पे भी 5 to 6 hours तक मतलब सॉल्व करना, मैथ्स मुझे थोड़ा हार्ड जाता था तो मैथ्स सॉल्व करना, इंग्लिश का पढ़ना और जैसे सर ने बताया था कि न्यूज़पेपर पढ़ना, न्यूज़ देखना, 10 minutes न्यूज़ देखना दिन का, वो सब मैंने स्टार्ट किया और देन आई गॉट द एग्जाम. इट मींस अगर से आपने जुलाई से स्टार्ट किया तो, और आपका एग्जाम्स कौन से मंथ में था? अभी अगस्त में था, पैंडेमिक की वजह से हो गया था, तो नियर अबाउट आपने एक साल पूरा, तो पैंडेमिक में का भी काफी आपने बेनिफिट लिया होगा, करेक्ट? और ऑनलाइन पोर्टल भी काफी हेल्पफुल रहा आपके लिए स्टडी के लिए, करेक्ट? और ऑनलाइन सेशन भी कंडक्ट हुआ था इस पैंडेमिक सिचुएशन में. सो ओवरऑल विद इन द ईयर आपने काफी अच्छे से स्क्रैच से प्रिपरेशन किया एंड फाइनली आपने जो आपका एम था एच एम मुंबई इज अ बिग अचीवमेंट, बिकॉज दिस इज अ वेरी बिग इंस्टीट्यूशन, वेल नोन इंस्टीट्यूशन आप बोल सकते हो, द सेकेंड लेवल IHM इन इंडिया, करेक्ट? So, जहां पे आपको एडमिशन मिला विद इन द 1 year, सो इसमें आपके पहले आपका बोर्ड एग्जाम्स भी रहा होगा, करेक्ट? लास्ट ईयर अगस्त 2019 में आपने स्टार्ट किया था, तो आपका बोर्ड एग्जाम्स भी रहा होगा, उसकी भी प्रिपरेशन साथ में आप प्रिपेयर करते रहोगे. ओके ओके, एंड हाउ यू कम टू नो अबाउट द मैनुअर, कहां से पता चला था, किसी ने रिकमेंड किया था या फिर कैसे आपने नेट पे सर्च किया था? फिर मैंने नेट पे काफी क्लासेस सर्च किए कि ये एग्जाम का स्टडी कौन कौन से क्लासेस में होता है, करेक्ट? तो बिफोर कमिंग टू मैनुअर आई हैव बीन मेनी क्लासेस, राइट, बट मुझे उनका टीचिंग मेथड अच्छा नहीं लगा और कुछ में ऑनलाइन लेक्चर्स होते थे, कुछ में ऑनलाइन नहीं होते थे, तो व्हेन आई कम टू नो अबाउट मैनुअर I got the correct method of education and learning method
बिकॉज मैनुअर में अभी ऑनलाइन पोर्टल भी है तो इफ आई स्टक बिटवीन समथिंग यस सो आई कैन गो टू द पोर्टल एंड वॉच द वीडियो लेक्चर्स सो आई कैन सॉल्व द प्रॉब्लम्स एट माय ओन राइट सो ये मुझे बहुत अच्छा लगा बेसिक कॉन्सेप्ट वहीं से क्लियर हो जाता है ऑनलाइन पोर्टल के थ्रू करेक्ट यस सर इसके बाद व्हेन यू विल अटेंड द क्लासरूम लेक्चर सो वहां पे और भी फैकल्टी के साथ एडवांस लेवल के क्वेश्चन एंड देन डाउट क्लेरिफिकेशन सेशन इट मींस ओवरऑल जो भी है क्वेश्चंस क्लियर हो जाते हैं करेक्ट यस सर सो हाउ इज योर एक्सपीरियंस इन IHM मुंबई कैसा फील हो रहा है वहां पे कैंपस कैसा है माय एक्सपीरियंस इज यस सर माय एक्सपीरियंस इज वेरी गुड cuz कैंपस इज वेरी नियर टू माय होम एट 30 टू 35 मिनट्स एंड इट्स वेरी गुड आई विजिटेड द कॉलेज आई स्टे एट परेल विलेज हमारे ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हुए हैं लास्ट मंथ से तो आई गॉट टू नो विच फैकल्टी इज फॉर विच सब्जेक्ट सो शेफ्स एंड ऑल द टीचर्स थ्योरी सब्जेक्ट अभी थ्योरी सब्जेक्ट कम्प्लीट कर रहे हैं वो ऑनलाइन क्लासेस चालू है मेरे आपने स्टार्ट किया एंड फाइनली आप सेलेक्ट भी हुए सो वट द मैसेज यू वॉन्ट टू गिव टू द स्टूडेंट हु आर गोइंग टू अपियर द नेक्स्ट ईयर जो नेक्स्ट ईयर के लिए प्लान कर रहे हैं उनके लिए क्या मैसेज देना चाहोगे आपके एंड से कि हाउ दे विल प्रिपेयर क्या स्ट्रेटजी होना चाहिए इन ब्रीफ थोड़ा सा कि वो काफी हेल्पफुल रहे उनके लिए सो माय टिप्स आर ओनली दिस कि आप रेगुलर बेसिस पे प्रैक्टिस करो और आपका जो हार्ड सब्जेक्ट है और जो कुछ ईजी जाता है वो जितना हार्ड जाता है उसका ज्यादा प्रैक्टिस करो रोज सॉल्व करो थोड़े क्वेश्चंस जो मैनुअल से बुक दिए उसमें से क्वेश्चन सॉल्व करना चाहिए एंड देन 10 मिनट्स न्यूज देखना चाहिए न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए और इंग्लिश के लिए क्योंकि आई वाज वेरी नॉट गुड एट इंग्लिश एंड नॉट इन वोकैबुलरी आल्सो सो मैंने स्टार्टिंग से वो न्यूज़पेपर पढ़ना शुरू किया था देव सर ने बोला था कि न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए उससे वोकैबुलरी मिल जाएगी और जो कुछ इंग्लिश में है स्पीड रीडिंग भी इंक्रीज हो जाती है काफी यस सर सो उनको न्यूज़पेपर पढ़ना चालू करना चाहिए थोड़ा थोड़ा दिन में मतलब 10 मिनट 15 मिनट न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए तो उससे स्पीड बढ़ेगा इंग्लिश में जो कुछ पैराग्राफ्स वगैरह यस पैराग्राफ्स वगैरह कुछ पढ़ना है तो उसमें स्पीड बढ़ेगा एंड देन न्यूज देखने चाहिए टीवी पे जो कुछ आता है वो करंट अफेयर्स में हेल्प करेगा कि करंट अफेयर्स में क्या चल रहा है नॉल एंड जीके में जो कुछ दिया है मैनुअर के पोर्टल पे है और मैनुअर के बुक्स में जो कुछ है वो सब पढ़ना चाहिए क्योंकि इम्पोर्टेंट है इज इट एनफ व्हिच इज गिवन इन द मैनुअर्स बुक Yes, sir. It's absolutely enough for the exam because question was very easy. Like, जो history में important questions थे, वो वही उसमें से जितना इतना deep नहीं था, तो जितना manual के book में दिया है, उसमें से ही questions आए. It means it was related to the book. What was the question was came in exam, so it was totally related. Yes, sir. Okay. So, according to the WAVABI guys who are planning for the next year, here you can see कि आपके पास consistency होनी चाहिए, continue practice होना चाहिए. For English, if you think you people are weak in English, so जैसा WAVABI ने बताया कि continue reading होना चाहिए 10 to 15 minute correct and newspaper English newspaper देखो या फिर news channel देखो. So it is guided by the Dev sir और उसको इन्होंने implement किया और काफी helpful रहा. So other people who are planning for the next year, अगर आपका ये सब इंग्लिश में प्रॉब्लम है तो वो कर सकते हो मैथमेटिक्स के लिए क्या आप सजेस्ट करना चाहोगे क्योंकि मैथमेटिक्स से बहुत लोगों को फियर होता है एंड आपका स्ट्रीम क्या था आपका एजुकेशनल बैकग्राउंड इट कॉमर्स थे आप साइंस थे कौन से बैकग्राउंड से आप Yes, I am from commerce background. मैंने 2 years मतलब
यस 11th एंड 12th मैंने सिग्नम कॉलेज से किया है एंड देव सर ने जैसे बताया था कि मैथ्स का जो 30 क्वेश्चंस पहले होता है वो थोड़ा इजी होता है, इजी लेवल का, मॉडरेट लेवल का, तो वो क्वेश्चन सॉल्व करना चाहिए मैथ्स के लिए, क्योंकि मैंने पर्सनली वो सब क्वेश्चन सॉल्व किए थे, इसलिए मुझे मैथ्स बहुत हार्ड जाता था, तो मैंने वो क्वेश्चन सॉल्व किए एंड देन टॉपिक वाइज जो टेस्ट होता है पोर्टल पे वो सॉल्व करना चाहिए मैथ्स के लिए, वो बहुत हेल्पफुल होता है. करेक्ट. सो मैथमेटिक्स एक थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक सब्जेक्ट रहा आपके लिए, बट पीपल हु आर फेसिंग द प्रॉब्लम इन मैथमेटिक्स, सो शॉर्टकट्स के थ्रू कंटिन्यू प्रैक्टिस रखो, तो दैट विल बी हेल्पफुल फॉर द मैथमेटिक्स, क्योंकि मैथमेटिक्स इज अ टाइप ऑफ द सब्जेक्ट, इज अ टाइप ऑफ द प्रैक्टिस, विदाउट प्रैक्टिस नहीं हो सकता, उसके लिए आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा, बिकॉज यू हैव टू इंक्रीज योर कैलकुलेशंस एंड जो भी है फॉर्मूलाज है, कैलकुलेशन इंक्रीज करना होगा एंड रीजनिंग भी ऑल्सो काफी डिफिकल्ट नहीं रहा होगा, आई थिंक इजी लेवल के रीजनिंग्स के आते रहेंगे, करेक्ट? रीजनिंग वाज वेरी वेरी इजी फॉर मी, रीजनिंग आई फाउंड वेरी इजी फॉर यू. अगर आपने अगर आपने अच्छे से प्रैक्टिस किया तो डेफिनेटली इट विल बी इजी, नहीं तो सम टाइम पजल्स थोड़े से परेशान कर जाते हैं. ओके, सो आप देख सकते हो विद इन द 1 ईयर वेबिन स्टार्ट किया एंड फाइनली सी गॉट सेलेक्टेड, सो यू कैन अंडरस्टैंड अगर कंसिस्टेंसी है स्टडी में एंड राइट प्लेटफॉर्म के साथ, राइट कंटेंट के साथ आप प्रिपेयर करोगे तो, और आपका हार्डवर्क भी मैटर करता है, सो ये सब सारी चीजें जब कंबाइन होती है तो डेफिनेटली आप अचीव करते हो, राइट वैभवी, एम आई राइट? यस सर. अगर से आप राइट कंटेंट, राइट प्लेटफॉर्म एंड हार्डवर्क के साथ किसी भी चीज को अचीव करना चाहते हो तो डेफिनेटली वो आपको मिलेगा. सो मेरा ये फर्स्ट ऑफ ऑल मेरे विशेष आपके साथ है वैभवी, कि आपका आगे का कैरियर काफी बेटर हो, ब्राइटर हो एंड आप जिस इंडस्ट्री में जा रहे हो, अभी सिलेक्शन तो हो ही गया है, अभी आपको जो भी स्टडी होगी आफ्टर द स्टडी आपका फ्यूचर काफी ब्राइट हो, और कभी हम लोग भी आएंगे आपके होटल में. यस ऑफ कोर्स. स्टूडेंट हु आर प्लानिंग फॉर द नेक्स्ट ईयर, सो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा ये डिस्कशन, आप अंडरस्टैंड कर सकते हो कि किस वे में प्रिपेयर करना होता है एंड कितना हार्ड वर्क देना होता है. ओके वैभवी, थैंक यू टू कम हियर एंड शेयर योर एक्सपीरियंस, दैट विल बी हेल्पफुल फॉर अदर स्टूडेंट. ओके, थैंक यू सर. ओके वैभवी.